ये जी उसका बच्चा तैयार किया है, अब ये दिखा रहे हैं अपने नाजरीन को। ये देखें कैसा जालिम है, उसी की तरह है, बाप की तरह। मैं इसके साथ उंगली करूंगा तो अब आपको दिखाएंगे कि ये कैसा जोड़ा है और कैसा मेल है। ये जी देख लें, ये जी चेक कर लें। ये जी चेक कर लें, बिल्कुल बाप की तरह, बिल्कुल बाप की तरह जालिम।